मैं देसी वैद्य श्याम सुंदर सीले आपकी सेवा में खांसी के लिए एक छोटा सा नुस्खा लेकर आया हूँ। यदि आपको कितनी भी पुरानी खांसी है, कितने भी दिन से खांसी है, उसका इलाज 4 खुराक में हो जाएगा। इसके लिए आपको 5 ग्राम तेज पत्ता, आपको 5 ग्राम तेज पत्ता लेना है और उसको 1 गिलास पानी में उबालना है। जब यह उबल जाए तो आपने 2 काली मिर्च कूट पीस कर इसमें डाल लेनी है। इसके अलावा 1 ग्राम दालचीनी का चूर्ण या दालचीनी डाल दीजिए और थोड़ी ही सौंठ इस नुस्खे के अंदर डाल लीजिए और इसको खूब उबाल लीजिए। जब यह 1 कप से थोड़ा कम रह जाए तो इसे आप सुबह शाम लगातार लीजिए। यह 1 दिन की खुराक है। 1 कप यह दिन में आपने 2 बार लेनी है। यदि आपको किसी भी प्रकार की खांसी है, यदि बहुत पुरानी खांसी है, तो आप इसे निरंतर 10 से 15 दिन लीजिए और कम दिन से खांसी है तो आपका 2 से 3 खुराक में आपकी खांसी जड़ से चली जाएगी। आप इन सभी चीज़ों को उबाल करके इसके अंदर 1 चम्मच शहद मिला देते हैं तो यह अमृत के समान हो जाती है। यदि शहद नहीं है तो आप इस नुस्खे को बिना शहद के भी प्रयोग कर सकते हैं। इंग्रेडिएंट मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। तेज पत्ता 5 ग्राम, 2 नग काली मिर्च, थोड़ा सा सौंठ लेना है आपने और दालचीनी 1 से 1.5 ग्राम ले सकते हैं। आपने तेज पत्ते को उबालना है, 1 गिलास पानी में उबालना है और जब यह अच्छा उबल जाए तो इसमें 2 नग काली मिर्च डाल देने हैं। 1 से 1.5 ग्राम आपने दालचीनी का पाउडर या दालचीनी आप डाल सकते हैं और थोड़ा सा सौंठ या अदरक। जब यह अच्छी तरह से उबल जाए, 1 कप रह जाए, 1 कप से थोड़ा कम, तो इसमें 1 चम्मच शहद मिला करके यह 2 खुराक बन जाती है। सुबह शाम लीजिए। इसके अंदर एक परहेज रखना होता है आपको। परहेज के अंदर आपको खट्टी तली हुई चीज़ें और ठंडी चीज़ें नहीं लेनी। 1 सप्ताह के अंदर आपकी पुराने से पुरानी खांसी का समाधान हो जाएगा। इसके अलावा यदि आपको सांस की, दमा की, नज़ला की पुरानी प्रॉब्लम है तो आप स्क्रीन पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे नुस्खे हम आपको बार बार देते रहेंगे। हमारी दवाइयाँ फ्री जैसी होती है। देसी आयुर्वेद को अपनाइए और अपना जीवन सफल बनाइए। धन्यवाद।